Hey guys, good morning. Welcome back to another vlog. तो ना भाई खुशी से जा रहा है एग्जाम लिखने हैं। मालूम नहीं हुई मालूम मुझे क्या था ये जी कल पढ़ा था शिमा से आज देखा तो नया नया दिख रहा है वो क्या भी है क्या किए खोदा होता जा लगी नहीं क्या एग्जाम लिखना फेल लगे क्या हुआ ऐसा चीज़ लग गया तो अच्छा लिख पाता हूँ सही ऐसा चीज़ लग गया तो डर लग गया तो कितनी भी दूसरा हो जाता से टेंशन नहीं रहना खाली जाता तो ना नहीं ये लिखो एग्जाम तुमने क्या बाहर पीछे पीछे कटा में मालूम हो जाता है फॉरवर्ड करके भी देख सकती हूँ इन्हें लिखा है क्या नहीं कर को मुझे तो वाला लिखने वाला क्या था ये हारू जरा देखो हारू हारू यस चलेगा हारू ने वीडियो चला वीडियो सुबह से बता इतना नहीं मैं बोलता हूँ कैसा मुझे एक गेट आवाज़ कर रहा है नहीं पता चल जा अंगारे लग जाते मेरे जिस्म में वो गेट आवाज़ कर रहा हूँ। फिलहाल आज का एग्ज़ाम कड़क गया जी सुबह से नहीं तुमने व्लॉग बनाया अब 6:15 का वक्त चल रहा था मैं जा रहा हूँ दुकान को हमारे पप्पा से जमा जरीना टेंटना क्या हैं पेश लेने जाना क्या बोलता था इसमें हमारे पप्पा जमा जरेंगे इसमें जा रही हूँ। आज का एग्ज़ाम मेरा अच्छा हुआ फिलहाल ये पेश ले रहा 3 दिन के वास्ते जरूरी था उसके वास्ते छोटा चलता क्या छोटे के वास्ते घर में पड़ा था ये आवाज़ के बाद मुझे चला गई क्या तो बोला तुम्हें मैं तो ना हो रही क्या कि बोलूँ मैं बिल्डर हूँ तुम्हारा भाई नमाज चला क्या बोलती हूँ अच्छा पूरी पैकिंग होगी अब जा को खाली दुआ कर ले को अल्लाह के पास से जल्दी जमात खड़ी करेंगे जग दुआ कर ले तुम मेरी आवाज़ चेंज हो करेंगा मुझे फील रहा तुम ना नहीं करा देंगे और फाइनली क्या कंटेंट है कि आज का क्या विश नहीं हुआ ऑलमोस्ट देखता हूँ इसके बाद अब दोस्तों के पास जाता हूँ कंटेंट क्या वास्ते क्या बोल अब ऐसा ज़्यादा है नहीं ट्रांजेक्शन मालूम ना तुम ना नमाज के बाद दिखा दूँ तुम ना नूर देख रही खाली तुम्हें तुम्हारे भाई के चेहरे में कैसा कैसा ट्रांजेक्शन में बोला था नहीं वो होगा देखो अब झड़ी पड़ रही तुम्हारे से अच्छा दिख रहा क्या बोल दी ये काले बादलों लादी छोड़ देती तुम्हारा भी जा रहा है ईशान की नमाज को यूँ मैं बोले क्यों सुबह से ये करने का व्लॉग बनाने का तो बोलता नहीं छोड़ो बना लिया कल का व्लॉग भी है कर को याद ही नहीं एडिट कर को मुझसे भी मालूम नहीं क्या अपलोड करना क्या मट्टी भी मालूम नहीं हो रहा है लियो जल्दी हमारा पापा के कपड़े प्रेस कर को फुल बन जा रहे हैं ना उसके वास्ते आज जल्दी अपलोड अब ये कर डाला एडिट तो कर डाला एक्सपर्ट भी होगा अब खाली ये करना इसमें क्या बोल दी वो अपलोड करना सर नमाज के बाद एक जरा कमा ही वो जाको आपको अपलोड कर डालता हूँ मेरा साथ कौन है हॉटस्पॉट मंगने वाला है मेरे साथ ही हॉटस्पॉट ऑन कर दल तू रोए से ओके ब्रो आराम आता है दीदार से तेरे सोचे हैं सारे गम एक लम्हा तेरा ही आया था क्या किया आइटम ले लेगा नहीं आइटम ले ले जा रहा हूँ टिका में जागा बाद इधर घर को चले जाता हूँ यहाँ से हमारा घर मालूम ना गली हमारी मालूम ना हमारा एड्रेस रिवील कर रहा हूँ क्या बोलती तो ना क्या बोलूँ मेरे तारीख मिला था एक ऐसी बात बोला ले आने था खुश कर डाली मेरा दिल की बात खुश कर डाला मुझे क्या कि उसमें खुश कर डाला फुल अच्छा दिखा मैंने बोला मुझे पसंद आया तारीफ तू देखता रहा तो क्यों बोला ब्रो तू अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है तो दिल दीज दल तू ब्रो
तुझे मिलतू मत ब्रो। भीगी भीगी सड़कों पे मेरे सिंगिंग क्लास देख लियो इस तुम्हें क्या बोल कर दूँ अच्छा दिख रहा नहीं है रोड कच्चा रहता तो कच्चे रोड में अच्छा कुछ पानी ऐसा पानी बनाने का मज़ा चला था बचपन से वच कर लेगा ना तुम्हें अब भी करते रहो अच्छा दिख रहा हो मेरी गली यहाँ प्यारी दिखती है ऐसा बारिश पड़ना ऐसा आना बारिश पड़ते रहना क्या सीनरी दिख रहा नहीं वॉलपेपर रख लीजिए तुम्हें स्क्रीनशॉट ले लो मिलियनों को अच्छा नहीं दिख रहा अभी बट मैं तो रखती तो भी अच्छा दिखा वैसे मार से दिख रहा मुझे वैसा अलोन वही मार रहा अच्छा दिख रहा आजकल 120 फिर ले रहा हूँ 20 काम कर ले रहा हूँ मेरी चल ले फिर रहा हूँ मैं चल ये दिन अगेंस्ट मेरे क्या बोलती हूँ एक दिन ना था क्या बोलती हूँ वो भी आता वो दिन भी आता है ये दिन चल रही सो ये ब्लॉग को यहाँ तक देख लिया है ओ लाइक कर दो सब्सक्राइब कर दो चैनल पे सारे चैनल को मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में थैंक्स फॉर वॉचिंग जलवा है हमारा।